दोस्तों आज तक मैं सबसे ज़्यादा एम्पलीफायर में मैं ज़्यादा परेशान हुआ हूँ। तो ये वाला एम्पलीफायर में सबसे ज़्यादा परेशान हुआ दोस्तों। ये सेठ कंपनी की 1200 वाट की एम्पलीफायर है। और इसमें जो दिक्कत था, ये पहले तो फुल शॉट दिखा रहा था। शॉटिंग को सही करने के बाद लेवल उठ रहा था, यहाँ पे लेवल उठ रहा था, लेकिन स्पीकर पे कोई आउटपुट नहीं आ रहा था दोस्तों। तो मैंने इसको चेक करना शुरू किया। सबसे पहले इसके रिले को देखा। यहाँ पे देखिए रिले। तो मैंने एक रिले डाला इसमें, नया रिले, बिल्कुल ये न्यू रिले उसमें डाला। लेकिन उसके बाद भी लेवल उठ रहा था, यहाँ पे ये लेवल इंडिकेटर उठ रहा था, लेकिन स्पीकर पे कोई भी आउटपुट नहीं हो रहा था। तो इस तरीके से मैंने दोस्तों की वो वाला रिले मैंने निकाला फिर से, और ये नया वाला ही रिले, ये वाला जो रिले आप हमारे हाथ में देख रहे हो, जो पहले इसमें डाला था मैंने, ये बिल्कुल न्यू रिले था। और ये मैंने सोचा कि ये ओके होगा, इसको लगा दिया, लेकिन कोई आउटपुट उस पर नहीं था। और डायरेक्ट जिस तरीके से मैंने बताया आपको कि अगर जब भी ऐसा कंडीशन फंसता आपके सामने कि ये लेवल इंडिकेटर मतलब लेवल उठ रहा है और स्पीकर पे कोई भी आउटपुट नहीं आ रहा है, तो क्या करना है, जैसे स्पीकर का ये दो वायर है हमारे हाथ में, ये देखिए। तो एक को कॉमन पे ही रहने देना है, और दूसरे वाले ये वाला जो है ना, इसको दो वायर है, तो एक को कॉमन पे लगा के रखना है, और दूसरा ये जहाँ से स्पीकर आउटपुट होता है ना, तो इस जगह पे सीधा टच करके, और ये वाला केबल पे थोड़ा सा इस तरीके से टच करना है। तो स्पीकर अगर उठ रहा है तो इससे साफ पता ये चलता है कि यहाँ पे जो रिले लगा होता है इस जगह पे, ये देखिए यहाँ पे एक रिले लगा होता है, ये कट मतलब ख़राब होने के चांस रहते हैं ज़्यादातर दोस्तों। लेकिन मैंने नया रिले भी डाला, फिर भी ये नहीं हुआ। तो बाद में सब कुछ देखने के बाद अभी देखिए इसको मैंने, और इस तरफ में 2 ट्रांजिस्टर और इस तरफ में 3 ट्रांजिस्टर, मतलब 5 ट्रांजिस्टर इसमें अभी भी ख़राब है, और ये खोल के यहाँ पे रखा हुआ है मैंने दोस्तों। ठीक है, तो शॉर्टिंग भी अब ठीक हो गया। और ये जो स्पीकर पे आउटपुट नहीं आ रहा, तो मैंने नया रिले जो डाला था ना, नया रिले ही ख़राब निकल गया हमारा। अब सोचिए कि नया रिले भी ख़राब हो सकता है, ये आप जान लीजिए। तो उसके बाद फिर और एक दूसरा रिले था हमारे पास, वो जब डाला मैं, तो अब स्पीकर पे आउटपुट बिल्कुल ठीक ठाक से मिल रहा है दोस्तों। अभी आपको चेक भी करा देता हूँ यहाँ से। ये देखिए ये रहा केबल, और इसके प्लग को मैं लगाता हूँ यहाँ पे, से कर देता हूँ ऑन। अब एम्पलीफायर का भी स्विच ऑन करता हूँ। यहाँ पे ठीक से नहीं लगा है वायर, ये देखिए लग गया, यहाँ पे पावर आ गया। तो ये देखिए यहाँ से टच करता हूँ इसको मैं, देखिए, और लेवल इंडिकेटर भी, ये देखिए लेवल भी उठ रहा है। ठीक है, तो अब ये एम्पलीफायर बिल्कुल ही पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। लेकिन ट्रांजिस्टर वगैरह अभी खुला है, मैंने इसको अभी चला रखा है इसी तरह से। इसमें डालना है मुझे 5 ट्रांजिस्टर इसमें न्यू। ठीक है, लेकिन आपको ये वीडियो बनाने का मेरा मेन मकसद ये था कि कभी कभार ऐसा होता है कि आप नया अभी सामान लेते हो मार्केट से, तो वो ख़राब हो सकता है, इसलिए चेक करके हमेशा डालें। जैसे कि मैंने नया रिले लगाया हुआ था यहाँ पे, लेकिन फिर भी रिले डालने के बाद भी स्पीकर नहीं बज रहा था हमारा। ठीक है, तो जब स्पीकर को, ये रिले को निकाला और दूसरा रिले मैंने डाला, तो हमारा स्पीकर बिल्कुल सही होगा। यहाँ से हो रहा है, स्पीकर पे आउटपुट मिल रहा है दोस्तों। चलिए, आपको कभी ऐसा समस्या अगर आ जाता है कि स्पीकर आपका नहीं बज रहा है, लेवल उठ रहा है यहाँ से, तो सबसे पहला जरूरी, मतलब 90% ऐसा होता है कि ये वाला रिले ही ख़राब होता है आपका। तो सबसे पहले ये रिले को ही चेंज करके देख लें, और रिले को चेक करके ही डालें उसमें। अगर रिले आपको चेक नहीं करना आता है विदाउट सर्किट, तो आपको वो भी बता दिया जाएगा एक वीडियो में दोस्तों। ये रिले को किस तरह से चेक किया जाता है, ये बता दूंगा बहुत ही जल्द दोस्तों। ठीक है, चलिए, उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे सेट कर लीजिए।